भाई सब लोग बोलो भारत माता की भाई। आवाज नहीं रही क्या? ये अफवाह है, मीडिया बोलती थी अफवाह है। मेरे देश के सिपाही अफवाह भारत माता की नारा लगाओ। अरे यार कब तक सोते रहोगे? आजाद भारत में कब तक सोते रहोगे? तेल की समस्या, नोटबंदी की समस्या, कोरोना की समस्या कब तक लड़ते रहोगे? एक गरीब परिवार का कब तक लड़ता रहे? किसान की खेती का समय आ गया है, कब तक लड़ते रहोगे झूठी सरकार से? आवाज उठाओ, दम है तो 5 में आवाज उठाओ, लड़ो, अपने हक की लड़ाई लड़ो। ये लड़ुआ की सरकार है, कभी भी आपको चैन से सोने नहीं देगी, ये हम कहते हैं। आवाज है पर जोर से लगाओ, भारत माता की, भारत माता की, लगाओ ताकत। अब किसानों की लड़ाई लड़ो, अभी तो किसान की बारी है। गेहूं की दवाई है, सरसों की दवाई है, अभी ये सब बाकी है। ताकत लगा दो, अभी तो असली खेला है। अभी दवाई के लिए मरना है, खाई के लिए मरना है। अभी तो ये नमूना दिखाई है सरकार, बाकी जोर से फिर से बोलो।